बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ਤੁਸੀਂ देख रहे हो आल व्हीकल्स इन्फॉर्मेशन। ਤੇ ਅੱਜ ਦੋਸਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਰੂਸੀ ਟਰੈਕਟਰ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਪੂਰੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਾਂਗੇ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਓਨਰ ਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਔਰ ਇਹ ਕਿਤਨੇ ਦਾ ਹੈ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਨਵੇਂ ਆ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਨਵੇਂ ਆ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਔਰ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੁਬਾਰਾ ਵੀ ਮਿਲਦੀਆਂ ਰਹਿਣ। ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੂਸੀ ਟਰੈਕਟਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਓਨਰ ਜਿੱਥੋਂ ਦੀ ਮੌਕੇ ਦੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਤਹਿਸੀਲ चिश्तियाँ ज़िला बहावलनगर इस टाइम खड़ोता ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ नज़र आ रहा। बैटरी वगैरह इसकी नवी आ, इंजन इसका दोबारा नवा करवाया होया तो बाकी गेयर बक्से की कंडीशन बिल्कुल ज़बरदस्त आ, कोई आवाज़ नहीं है। इसका मॉडल है 1980 मॉडल आ रूसी ट्रैक्टर। यह ਤੁਹਾਡੇ सामने नज़र आ रहा। यह देख लो, यह बैक हिस्से की कंडीशन देख सकते हो तुसीं। ये जी इस टाइम खड़ोता चिश्तियाँ दे विच ते ज़िला बहावलनगर तहसील चिश्तियाँ इस टाइम खड़ोता। तो इसका है डिमांड है 4,60,000 रुपये इसकी डिमांड आई है इस ट्रैक्टर की। इंजन इसका दोबारा नवा करवाया होया यह तुहाडे सामने नज़र आ रहा। 4,60,000 रुपये डिमांड आ। 1980 मॉडल है जी। यह ट्रैक्टर की कंडीशन तुहाडे सामने नज़र आ रही है। फ्रंट ब्लेड लग्या होया इसनूं। यह जैक देख लो। टायरां की कंडीशन अगले इतने कोई खास नहीं है, लेकिन ट्रैक्टर का इंजन अच्छी कंडीशन दे विच है इस टाइम। यह जैक लगे हुए फ्रंट ब्लेड उतारिया होया इसका। बाकी यह ट्रैक्टर तुसीं देख सकते हो दोस्तों। नीचे स्क्रीन से नंबर शो हो रहा 0302 20 14 884। इस से रबता करके इसका सौदा कर सकते हो। अगर तुम चाहते हो कि ताड़ी वीडियो असीं अपने पेज पर अपलोड करिए, फेसबुक पेज पर अपलोड करिए या अपने यूट्यूब चैनल ते उपर नंबर शो हो रहा 0300 780 1246। इस से अपने ट्रैक्टर की वीडियो बना के तुसीं सानूं भेज सकते हो और उसकी डिटेल नाल दस देना। उसनूं असीं अपने पेज ते और फेसबुक और यूट्यूब ते असीं अपलोड करांगे इंशाअल्लाह ताला। और उम्मीद आ कि साड़ी वजह नाल तुहाडा कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होएगा। ठीक है जी दोस्तों, अपना बहुत ख्याल रखना और सानूं दुआवां याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।